तब लड़की लड़का को मनाने की कोशिश करती है। तब लड़का कहता है, मैं वहां पर क्या करूंगा। तब लड़की कहती है, शादी करेंगे, तुम्हारा कोई भरोसा नहीं, तुम कब भाग जाओ। तब लड़का कहता है, तुम मुझसे इतना प्यार करती हो। और तब लड़की कहती है, धीरज, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूं, कुछ भी हो जाए मुझे तुमसे ही शादी करनी। बेटा मुझे इग्नोर नहीं करना। आज इस वीडियो को जो एक लाइक करके सब्सक्राइब करेगा उसे जल्द ही शुभ समाचार मिलेगा। यकीन नहीं तो करके अभी देख। लेकिन सच ये भी है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। आई लव यू। इतने टाइम बाद मिले हो और सिर्फ आई लव यू बोल रहे हो, गले तो लगा लो कम से कम।